रहमान अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो दोस्तों? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब खैर अफियत से होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको कफ के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा, यानी कफ क्या होता है। उसके बाद मैं आपको ड्राई स्मॉल कफ के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा। इन दोस्तों, खुश्क और छोटी खांसी क्या होती है और इसमें पेशेंट को कौन कौन से सिम्टम देखने को मिलते हैं और वो कौन सी रीजन होती है जिसकी वजह से पेशेंट को एक छोटी और स्मॉल कफ जो है ना उसका सिम्टम देखने को मिल सकता है। और लास्ट में मैं आपको होम्योपैथिक मेडिसिन बताऊंगा जो कि छोटी और खुश्क कफ के केस में पेशेंट को बहुत ही अच्छे तरीके से कवर अप करते हैं। दोस्तों, ये तमाम इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। मेरी आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। मैं हूं डॉक्टर उमर और आपको अपने चैनल होम्योटेक में खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, अगर किसी की कोई क्वेरी है या फिर अगर किसी ने कोई ट्रीटमेंट करवाना है तो वो नीचे मेरी ईमेल के ऊपर अपनी अलामत बताकर या फिर अपनी रिपोर्ट सेंड करके अपना ट्रीटमेंट करवा सकता है। पहले दोस्तों मैं आपको कफ के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा, उसके बाद मैं आपको ड्राई एंड स्मॉल कफ के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा, उसके बाद मैं आपको इसकी रीजन के बारे में बताऊंगा, उसके बाद मैं आपको इसके कुछ साइन के बारे में बताऊंगा और लास्ट में मैं आपको होम्योपैथिक मेडिसिन बताऊंगा जो कि बहुत अच्छी तरीके से ड्राई एंड स्मॉल कफ के केस में पेशेंट को कवर अप करती हैं। इन दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको कफ के बारे में इंफॉर्मेशन देता हूं। दोस्तों, कफ जिसे हम खांसी भी कहते हैं, ये एक साइन होता है। इन दोस्तों, ये एक डिजीज नहीं होती, ये एक साइन होता है दोस्तों, जो जिस्म के कुदरती दफाई निजाम का एक हिस्सा है। इन दोस्तों, ये एक ऐसा साइन है जो कि जिस्म के कुदरती दफाई निजाम का एक पार्ट होता है। दोस्तों, ये सांस की नाली से बलगम, जरासीम या फिर गैर जरूरी मवाद जैसे टॉक्सिन वगैरह को जिस्म से निकालने का एक अमल होता है। इन दोस्तों, जो कफ होता है ये एक साइन होता है, ये एक डिजीज नहीं होती। दोस्तों, इस कफ के जरिए हमारी जो सांस की नाली होती है इसके जरिए से बलगम, जरासीम या फिर गैर जरूरी मादे जिसे हम टॉक्सिन कहते हैं उसको जिस्म से निकालने का ये एक अमल होता है। दोस्तों, जो कफ होता है ये खुद एक डिजीज नहीं होती, बल्कि ये मुख्तलिफ डिजीज की कुछ अलामत जो है ना वो हो सकती है। इन दोस्तों, इस कंडीशन को हम कफ कहते हैं। अब मैं दोस्तों आपको ड्राई एंड स्मॉल कफ के बारे में इंफॉर्मेशन देता हूं। दोस्तों, जो ड्राई एंड स्मॉल कफ होती है ये एक खुश्क खांसी होती है, खुश्क कफ होती है। दोस्तों, इसमें जो बलगम नहीं होता बल्कि ये आमतौर पर गले की खराश, उसमें एलर्जन या फिर वायरल इंफेक्शन से जो है ना वो देखने को मिल सकती है। दोस्तों, इसमें जो पेशेंट होता है उसको एक खुश्क कफ जो है ना वो देखने को मिलती है, उसमें बलगम नहीं होती, यानी उसमें स्पुटम की एक्सपेक्टोरेशन आपको देखने को नहीं मिलती, बल्कि एक छोटी छोटी स्मॉल कफ जिसे हम कहते हैं इस तरह का साइन जो है ना आपको देखने को मिल सकता है। और दोस्तों, इस जो कफ होती है इसमें एक गले में जलन या फिर एक चुभन जो है ना वो पैदा करती है। और दोस्तों, इसकी जो शिद्दत होती है ये रात के वक्त जो है ना वो बढ़ जाती है। तो इस तरह की सिचुएशन को हम ड्राई एंड स्मॉल कफ कहते हैं। तो अब मैं दोस्तों आपको इसकी रीजन के बारे में बताता हूँ कि वो कौन कौन सी रीजन होती है जिसकी वजह से इंसान को एक ड्राई एंड स्मॉल कफ जो है ना वो देखने को मिलती है। सबसे पहले दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट रीजन वो यही होती है कि किसी वायरल इंफेक्शन की वजह से, किसी जुकाम की वजह से या फिर किसी फ्लू के बाद जो है ना पेशेंट को ये सिम्टम जो है ना वो देखने को मिल सकता है। और दोस्तों, उसके बाद किसी एलर्जन के कांटेक्ट में आने की वजह से पेशेंट को ये सिम्टम देखने को मिल सकता है, जैसे धूल या फिर किसी खुशबू की वजह से या फिर किसी पोलन के कांटेक्ट में आने की वजह से पेशेंट को ये सिम्टम जो है ना वो देखने को मिल सकता है। और उसके बाद दोस्तों, अगर किसी इंसान को फेरेंजाइटिस है यानी गले में खराश है या फिर इन्फेक्शन का इशू है तो उसकी वजह से भी पेशेंट को ये सिम्टम जो है ना देखने को मिल सकता है। और उसके बाद दोस्तों, अगर किसी इंसान को लेरिंजाइटिस में इन्फ्लामेशन है तो उसकी वजह से पेशेंट को ये सिम्टम देखने को मिल सकता है। और उसके बाद दोस्तों, अगर किसी कोई इंसान जो है ना बहुत ज्यादा स्मोकिंग करता है तो उसकी वजह से पेशेंट को ये सिम्टम देखने को मिल सकता है। तो GERD में यानी गैस्ट्रो इसोफ्लेक्स रिफ्लक्स डिजीज के केस में पेशेंट को जो है ये सिम्टम जो है देखने को मिल सकता है। और उसके बाद दोस्तों, कुछ मेडिसिन के ओवर इस्तेमाल की वजह से पेशेंट को ये सिम्टम जो है वो देखने को मिल सकता है। तो अब मैं दोस्तों आपको इसकी कुछ साइन के बारे में बताता हूँ कि वो कौन कौन से साइन होते हैं जो कि ड्राई एंड स्मॉल कफ के केस में पेशेंट को देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों, इसमें सबसे पहली मोस्ट इंपोर्टेंट जो साइन होता है वो होता है बार बार खांसी के दौरे,
यानी इंसान को जो कफ होती है उसमें एक एग्रावेशन जो है ना वो देखने को मिलती है, और ये एग्रावेशन जो है ना वो दौरे की सूरत में जो है ना वो सामने आती है। और उसके साथ गले में एक खराश या फिर एक जलन की खफी जो है ना वो देखने को मिल सकती है। इसके साथ नींद में एक रुकावट जो है ना वो देखने को मिल सकती है। सीने में एक हल्का सा दर्द जो है ना वो देखने को मिल सकता है। उसके साथ सांस लेते वक्त जो है ना एक खिंचाव या फिर एक घबराहट का सिम्टम जो है ना पेशेंट को देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह के कुछ साइन जो है ना पेशेंट को देखने को मिल सकते हैं। तो अब मैं दोस्तों आपको होम्योपैथिक मेडिसिन देता हूं जो कि ड्राई एंड स्मॉल कफ के केस में पेशेंट को बहुत अच्छी तरीके से कवर अप करते हैं। दोस्तों ऐसे केस में सबसे पहली मोस्ट इंपोर्टेंट होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है वो है एकोनाइट। दोस्तों एकोनाइट ऐसे केस में बहुत अच्छा वर्क करती है जब किसी को अक्साहट वाली खांसी जो है ना वो देखने को मिलती हो, यानी पेशेंट को ऐसा महसूस हो कि जैसे ही वो उसको थोड़ी सी भी खांसी आती हो और वो बेचैन हो जाता हो, तो ऐसे केस में होम्योपैथिक मेडिसिन एकोनाइट बहुत अच्छा वर्क करती है। और उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है वो है ब्रायोनिया। दोस्तों ब्रायोनिया ऐसे केस में बहुत अच्छा वर्क करती है जब किसी इंसान को खुशक खांसी हो और उसके साथ चेस्ट में एक तेज पेन जो है ना वो देखने को मिलता हो, तो ऐसे केस में होम्योपैथिक मेडिसिन ब्रायोनिया बहुत अच्छा वर्क करती है। और उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है वो है काली कार्ब। दोस्तों काली कार्ब ऐसे केस में बहुत अच्छा वर्क करती है जब किसी इंसान को दौरे के साथ खांसी जो है ना वो देखने को मिलती हो और वो खांसी रात के पिछले पैर बहुत ज्यादा होती हो और उसके साथ चेस्ट में एक सुइयों जैसा चुभने का एहसास जो है पेशेंट को देखने को मिलता हो, तो ऐसे केस में होम्योपैथिक मेडिसिन काली कार्ब बहुत अच्छा वर्क करती है। दोस्तों इसके अलावा भी कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन जो कि ड्राई एंड स्मॉल कफ के केस में पेशेंट को जो है ना उस खांसी से निकालने के लिए अपना रोल प्ले करती हैं, जो कि एज पर सिम्टम या फिर एज पर डायग्नोस के बाद जो है ना वो रिकमेंड की जाती हैं। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मेरी आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ऑन में। थैंक यू, अल्लाह हाफिज।